हाय फ्रेंड, मैं राजेश उड़ी से जासूर से आज फिर एक वीडियो बना रहा हूँ मैं इंजन के ऊपर। आज हम बात करेंगे हुंडई ग्रांड i10 है, उसमें इंजन में जो दिक्कत हो रही है। ग्रांड i10 पेट्रोल 1.2 लीटर का है और स्टार्ट बहुत मिसिंग हो रहा था। नॉकिंग जब भी स्टार्ट हो रहा था भी बहुत मिसिंग हो रहा था। बिना एक्सीलेटर के गाड़ी स्टार्ट नहीं रहता था आइडल स्पीड में। हमने उसे डायग्नोसिस किया और इसका इंजन खोलने के लिए डिसीजन लिए। इंजन खोल भी दिए और इंजन देख लिए क्या क्या ख़राब था। ख़राब इसमें जो था भाल्व जो था ना, वो भाल्व सही तरह से ओपनिंग नहीं हो रही थी, क्योंकि उसका नीचे जो हाइड्रोलिक एडजस्टर रहता है वो एडजस्टर पूरा ख़राब हो चुका था, बैठ गया था इसकी वजह से। और दूसरी वजह ये ख़राब होने का कारण भी है, उसका वजह है जो ऑयल डाला गया था, वो ऑयल बहुत दिन से चेंज नहीं हुआ था और ऑयल पूरा बैठ गया था, बड़ा मोटा जैसे हो गया था, इसीलिए वो प्रॉब्लम आ गई थी गाड़ी में। हमने पूरा खोला, क्लीन कर दिए और अभी इंजन फिटिंग करने के लिए बैठे हैं। हम दिखाते हैं इंजन के सब सामान। चलिए देखते हैं इंजन में क्या क्या रहती है और कैसे फिटिंग किया जाता है। ये देखिए, हमने क्लीन कर रखे हैं। यहाँ पे क्रांक है, ये क्रैंकशाफ्ट है, ये कैम है, डबल हेड का कैम, डुअल कैम है ये दोनों, और ये ऑयल पम्प है, पिस्टन है, कनेक्टिंग, वहाँ पे सारे सेंसर वगैरह रखा हुआ है। और ये क्रांक होल्डर है, ये कैम होल्डर है, ये सारे चीज़ यहाँ पे हमने क्लीन कर रखे हैं। अभी पूरा फिटिंग करने वाले हैं। और यहाँ पे एडजस्टर वगैरह, बोल्ट, टाइमिंग के चेन, ये सब है। और यहाँ ये हेड है, ये ब्लॉक, इंजन का ब्लॉक, ये ऑयल चैम्बर का साथ ये कवर, ऑयल चैम्बर का नीचे का कवर, ये ऑयल चैम्बर, ठीक है, सब हमने रखे हैं यहाँ। हमने इसे फिटिंग करने वाले हैं आज। चलिए फिटिंग करते हैं। चारों पिस्टन हमने फिटिंग कर दिए सिलेंडर ब्लॉक में। देखिए ये रहा पिस्टन, 1 2 3 4, चारों पिस्टन हमारी कंप्लीट हो गई है। ये कनेक्टिंग भी कंप्लीट है, टाइट कर दिया हमने और क्रांक भी लगा दिए। ये क्रांक लगा दिए, कनेक्टिंग फिटिंग कर दिए, पिस्टन भी कंप्लीट है हमारी। अब चैम्बर बिठाएंगे, तो साथ टॉप का हेड लगाएंगे, आपको दिखाएंगे। हमने चैम्बर लगा दिए, अभी बोल्ट लगा के टाइट कर देंगे। नीचे का पार्ट हमने कंप्लीट कर दिए हैं। अभी जाए आपका टाइमिंग साइड का है, हेड लगाएंगे। उसके बाद हेड लगाने के बाद टाइमिंग करेंगे, ठीक है। कब कर दो बंद करो ना फंसे। हमने हेड लगा दिए, हेड कंप्लीट हो गई है, सिर्फ टाइट देना बाकी है। टाइट दे दूंगा, बैठा भी दिया है, देख लीजिए हेड बैठ गया हमारा, ठीक है। हमने सारे बुलेट चेंज कर दिए, अभी लगा रहे हैं हाइड्रोलिक ग्लास, हाइड्रोलिक प्लस हाइड्रोलिक ग्लास जो बुलेट रहता है, ये वाला ये हाइड्रोलिक ग्लास है जो ऑटो एडजस्टर है। हाइड्रोलिक ऑयल के इंजन ऑयल के ऊपर एडजस्ट होता है, क्योंकि ये भाल्व ओपनिंग और क्लोजिंग के लिए दिया जाता है। और ये जो भाल्व क्लियरेंस होता है, क्लियरेंस को ये हाइड्रोलिक मेंटेन करता है।
ठीक है। ये बुलेट जो था वो बुलेट सारा ख़राब हो गया था, इसके लिए फाल्ट जो टाइमिंग प्रॉपरली नहीं हो रहा था, मतलब ओपनिंग और क्लोजिंग ना प्रॉपरली नहीं हो रहा था, प्रॉपर ओपन नहीं हो रहा था, प्रॉपर क्लोज तो हो जाता है पर ओपन नहीं हो रहा था प्रॉपर। तो इसके लिए मिसिंग बहुत भी हो रहा था और गाड़ी नॉकिंग भी बहुत कर रही थी। और जो बात है आवाज़, जब टक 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 आवाज़ इसमें से ही आती है। ठीक है, ये बुलेट हमने सारे चेंज कर दिए, 16 का बुलेट था, 16 बुलेट चेंज कर दिए। हाइड्रोलिक हम लगा रहे हैं अभी, हाइड्रोलिक ग्लास। ये बस ऐसे ही बैठता है, देखिए ये सारे एक एक है, जितना भाग रहेगा हाइड्रोलिक ग्लास। ठीक है, कैम बैठाएंगे, हाइड्रोलिक तो लगा दिए, ये रहा कैम, ये इनलेट वाला है, ये इनलेट कैम है। और ये रहा एडजस्ट का, ये हो गया एडजस्ट का, इसके ऊपर हम कवर लगा देंगे। ये है कैम होल्डर जो लॉक करती है। ठीक है, तो इसे बैठा देंगे, टाइट कर देंगे तो कैम भी कंप्लीट हो जाएगा। टाइमिंग कवर वगैरह हमने लगा दिए, टैबेट टाइमिंग सब कुछ कर दिया है। अभी जो एडजस्ट इनलेट और कंप्रेसर, अल्टरनेटर, सेल्फ, गियर बॉक्स ये सब लगाएंगे, फिटिंग करेंगे। इंजन पूरा असेंबली हो गया है और बाहर का जो आइटम है वो अभी लगाने वाला है हम। पूरा इंजन असेंबली हो गई है, पूरा कंप्लीट आगे वाले हैं गाड़ी में, पूरा कंप्लीट हुई है। इंजन चढ़ा दिए, अभी माउंट कर रहे हैं इंजन का। ये है ग्रैंड आइडल हुंडई स्पोर्ट्स वाला। वन 1.2 लीटर का इंजन है। ठीक है, इसकी दिक्कत हो रही थी, हमने पूरा इंजन बना दिए। अभी चलिए स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट कर अब लोगों को दिखाते हैं कि गाड़ी स्टार्ट है, आपको समझ नहीं आएगी क्योंकि साउंड इसका इतनी मीठी हो गई है। इग्निशन ऑन की है, अभी स्टार्ट करते हैं। गाड़ी स्टार्ट हो गई है हमारी एकदम बढ़िया सा। अंदर से तो पता नहीं चलता कि गाड़ी स्टार्ट है या ऑफ है। बाहर चलते हैं। गाड़ी एकदम स्टेबल है, मतलब कोई नॉकिंग नहीं है, कोई वाइब्रेशन नहीं है, साउंड एकदम मीठी आवाज़ है, स्मूथली पूरे बढ़िया से, जैसा नया था ऐसा ही हो गया है पूरा। गाड़ी हमने कंप्लीट कर दी है पूरा, स्टार्ट कर लिए। अभी रोड टेस्ट पे निकले हैं गाड़ी, और गाड़ी में तो कोई दिक्कत नहीं है क्योंकि इंजन नया जैसा ही पूरा है। और मेन बात यह है कि हमने जो इंजन खोलने की डिसीजन ली है वो परफेक्ट, क्योंकि हमने इंजन में कोई काम ही नहीं किया है। सिर्फ क्या क्या किए हैं, अगर खुलेंगे कभी वो कंपलसरी है आपको, अगर आप इंजन खोले तो वो क्या क्या चीज़ आप इंजन पूरा डिसमेंटल करें तो, क्योंकि और उसके साथ आप हेड गैस्केट रहता है, और आप क्या देंगे, भाल्व ऑयल सील। ये 3 चीज़ आपको चेंज करना ही है, कंपलसरी है। कोई चीज़ आप चेंज है तो दिक्कत है, प्रॉब्लम आ सकती है कहीं से। ठीक है, तो हमने सिर्फ वही चेंज किया। और हमने इंजन जिसके लिए खुले थे, प्रॉब्लम क्या थी इसमें, प्रॉब्लम था जो बुलेट है ना हाइड्रोलिक ग्लास, जिसके ऊपर वो जो हाइड्रोलिक ग्लास का जो बुलेट है ना, वो बुलेट पूरा बैठ गया था।
और बहुत आवाज़ आ रही थी, गाड़ी स्टार्ट नहीं हो रही थी, बहुत नॉकिंग हो रही थी। अगर स्टार्ट होती भी थी बहुत नॉकिंग हो रही थी गाड़ी, जैसे बंद हो जाएगा ऐसा ही नॉकिंग। तो हमने सारे के सारे बुलेट्स जो थे वो चेंज कर दिए। 16 वाल्व है और 16 बुलेट भी, हाइड्रोलिक ग्लास जिसे कहते हैं, पूरा कंप्लीट आती है। और बुलेट भी सिर्फ चेंज कर सकते हैं अब। मैंने पूरा कंप्लीट ही चेंज नहीं किए, सिर्फ बुलेट चेंज किए। 16 बुलेट्स जो थे वो मैंने चेंज कर दिए। गाड़ी अभी बढ़िया है, एकदम साउंडलेस है गाड़ी। गाड़ी स्टार्ट है आपको पता नहीं चलेगा। ये इंजन ही ऐसा है जो होंडाई का i10 इंजन है काबा का, वो इंजन ही बहुत बढ़िया है इंजन है। ये स्टार्ट रहेगा आपको पता नहीं चलेगा। ठीक ऐसा ही कंडीशन है नया जैसा, स्टार्ट है गाड़ी पता नहीं चलता है गाड़ी स्टार्ट है। ना कोई वाइब्रेशन है ना कोई नॉइज है, कुछ भी नहीं है। गाड़ी एकदम सॉलिड है, पिकअप बढ़िया है और कोई दिक्कत नहीं है गाड़ी में, स्मूथ चल रहा है गाड़ी। तो गाड़ी हमें रोड टेस्ट पर निकले हैं, अभी रोड टेस्ट किए हैं, 50-60 किलोमीटर कर लिए, कोई दिक्कत नहीं आ रही है गाड़ी में। अभी है गाड़ी हम डिलीवरी करेंगे सब कुछ चेक करके। क्या क्या चेंज करवाए गाड़ी में और क्या दिक्कत हो रही थी। और इससे कम में कुछ होता नहीं है इंजन पूरा डिसमेंटल करे तो, क्योंकि बेयरिंग वगैरह ये सब तो चेंज करना ही पड़ता है। पर सब कुछ ठीक ठाक था, मुझे लगा ठीक ठाक था, इसीलिए मैंने वही पुराना वाला ही लगाया, नया नहीं डाला। क्योंकि मुझे जितना कम में कराना था गाड़ी मैंने रेडी कर दिया और गाड़ी ऐसे भी बहुत बढ़िया हो गया है। चलिए ऐसे वीडियो बहुत मैंने किए भी है बहुत सारे इंजन के ऊपर, और कभी कभी फुर्सत भी नहीं मिलती है, और जब भी मिलती है मैं बना देता हूँ आप लोगों के लिए। क्योंकि आपके पास भी 4 व्हीलर होगा, कोई भी कंपनी का हो, तो थोड़ा बहुत जानकारी आप लोगों को रहना चाहिए। तो इसीलिए मैं वीडियो बनाता हूँ। वीडियो बनाने का मतलब मेरा यही है और कुछ नहीं। क्योंकि सब लोग बोलते हैं मेरा वीडियो सब्सक्राइब कर दो, ये कर दो, नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन दबा दो। मेरा ऐसे कुछ नहीं है, क्योंकि मैं सिर्फ आप लोगों को बताना चाहता हूँ कुछ जो मुझे पता है और कुछ नहीं, बस इतना ही। ठीक है, और मुझे जितना पता है मैं कोशिश करूँगा आप लोगों को बताने के लिए। क्योंकि पूरा वीडियो डिटेल्स में बनाया नहीं जाता है, इसलिए क्योंकि बहुत टाइम लग जाएगा उसके लिए। तो शॉर्टकट जितना हो सके मैं आप लोगों को बताऊँगा। ठीक है, तो ठीक है, चलिए मैं फिर ठीक है, चलिए मैं तो अभी रोड टेस्ट पे ही निकला हूँ। गाड़ी आप लोगों को बता भी दिए क्या प्रॉब्लम थे क्या नहीं। चलिए अच्छी रहिए, खुश रहिए, बिंदास रहिए और देखते रहिए, मैं और भी सारे वीडियो डालूँगा। चलिए बाय, टाटा, ठीक है।